तो राम राम मेरे सारे भैया ने देखो गौशाला जमीन बेच दी। गौशाला जमीन बेच दी है गाँव में गौशाला। और देख लो भाभी जी के सर कर भाभी जी जरूरी खिलाएंगे। ट्रैक्टर देख लो 1 2 3 4 5 6 पकड़ी 6 6 पकड़ी 7 अपना 2 ट्रैक्टर और बीज दी सारा भैया ना राम राम। अच्छा बढ़िया काम को शौक रहे हो और शौक में अच्छी कर दी भाई। देख से गौशाला अच्छी करिए रोल रही थोड़ा नहीं भयंकर वास्तव में क्या हो बस